आज ऐसे टॉपिक पे बात करूंगी जो कि आजकल वायरल है, यानी नज़ला, खांसी, फ्लू और कफ। नज़ला और खांसी में क्या इस्तेमाल करते हैं वो तो आप सब बेहतर जानते हैं, लेकिन क्या इस्तेमाल नहीं करना वो मैं इस वीडियो में बताऊंगी। आजकल जो नज़ला खांसी है वो वायरल है, इसमें एंटीबायोटिक लेने की कोई ज़रूरत नहीं है, ये वक्त के साथ खुद ही ठीक हो जाता है। स्टीम और गर्म पानी का इस्तेमाल ज़्यादा से ज़्यादा करें और आपकी सेहत हमारी पहली जिम्मेदारी है। हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, शेयर करें और फॉलो करें।